सोचा, शहरों के शोरगुल से कहीं दूर चला जाऊं। हाँ, कहीं दूर चला जाऊं, मगर जाऊंगा भी तो कहाँ। चारों तरफ रौनकें हैं, सन्नाटे हैं, बस है नहीं जो कहीं भी, वह सुकून कहाँ से पाऊं। फिर अचानक मुझे मेरा घर गांव याद आया। निकल पड़ा पगडंडी के शोरगुल के साथ वहाँ, जहाँ आज भी चिड़ियों की मधुर आवाज़, कीट पतंगों की अपनी ही चर्चाओं की ध्वनियाँ तथा बूढ़ों की महफिल एक साथ सजती है। जहाँ अपना पराया कोई नहीं होता, सब एक ही वृक्ष की शाखाओं के समान परिचित से जान पड़ते हैं। वृक्षों की शीतल छाया, पुष्प की सुगंध के साथ बहने वाली हवा, मानो आज भी इंतजार में थी कि कोई गांव का बच्चा शहर से वापस आएगा, कि कोई गांव का बच्चा शहर से वापस आएगा तो मैं उसका स्वागत करूंगी। हाँ, मैं उसका स्वागत करूंगी। गांव की खुशहाली देखी तो देखा मैंने साथ ही साथ माँ के चेहरों पर एक इंतजार, कब उसका लाल वापस घर आएगा, कि कब उसका लाल घर वापस आएगा। चीखते हेत हलियानों को हाली देखा मैंने, चीखते हेत हलियानों को हाली देखा, जो मुझसे मानो चीख चीख कर पूछ रहे हों कि क्या अब शहर से कोई उन्हें देखने गांव वापस नहीं आएगा। हाली घर के छत से आंसुओं सा टपकता पानी मानो रो रो कर कह रहा हो अपने मालिकों से कि मेरी सूरत भी तो देख लो। क्या शहरों में तुम्हें मेरे गांव से ज़्यादा सुकून मिल रहा है? क्या शहरों में तुम्हें मेरे गांव से ज़्यादा सुकून मिल रहा है, या फिर यूं ही शहरों के शोरगुल से बाहर नहीं आ सकते हो? क्या फिर यूं ही शहरों के शोरगुल से बाहर नहीं आ सकते हो? मैंने देखा मेरा गांव अब लापता सा सन्नाटे की परत में जी रहा है। हाँ, मैंने देखा कि मेरा गांव अब लापता सा सन्नाटे की परत में जी रहा है। कह रहा हूँ गांव वालों से कि तुम वापस आओ ना, साल में एक दो बार ही सही अपने बच्चों को भी तो गांव से परिचित करा लो। इसी बहाने चंद सांसें गांव की शुद्ध हवा में भी ले लो। थोड़े समय के लिए ही सही अपनी उस बूढ़ी माँ के पास भी आकर बैठ लो, अपनी उस बूढ़ी माँ के पास आकर बैठ लो, जो घर के दरवाजे के साथ सिमट कर बैठी है कि तुम्हारे इंतज़ार में कि तुम आओगे। तो वह आज भी बरसात के मौसम में मक्की की रोटी और साग खिलाएगी। माँ की ममता लाज रखने के लिए ही तुम एक दिन के लिए ही सही तुम वापस गांव आ जाओ ना, तुम वापस गांव